So hello and welcome to this industrial training masterclass. This masterclass is designed for the students, those who are targeting an industrial training. Everything which is needed to prepare, everything which will help you to get into an industrial training is covered in this course. Agar aap seriously jo bhi main bol raha hu, if you follow that, trust me, no one can stop you to get into the best companies of our world. And this course is designed after talking to 60 plus different students who are working in a different industries. And this course includes a lot of things, which includes the notes, which include the PPTs. And I will be also sharing the list of companies which are going to be hiring. I'll be guiding you through your resume, LinkedIn profile. सब कुछ जो भी नीडेड है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में जाने के लिए वो आपको इस कोर्स में, इस मास्टर क्लास में सब कुछ बढ़िया से आपको कवर किया गया है. अब सबसे पहली और इम्पोर्टेंट चीज और वो ये है, एंड दैट इज, सर ये इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किसे करना चाहिए? हु शुड डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग एंड हाउ दिस थिंग्स आर गोना बी वर्किंग फॉर मी? ध्यान से देखते हैं, राइट? ये इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किसे करनी चाहिए और क्या जर्नी रहेगी आपकी ड्यूरिंग दिस इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. But before that, I would just love to share one good thing with you, and that is I have created a notes for you guys for an industrial training. ये एक notes इस तरीके से बनाई गई है that everything which is needed for you, which is relevant for your interviews, which includes your questions, HR questions, some technical questions, list of companies, everything I have incorporated in this notes in a very systematic and very nice manner. तो आपको इधर उधर से ढूंढने की जरूरत नहीं है. Of course, there are a lot of reading material, a lot of material which is issued by ICAI regarding the guidelines, regarding some of the थिंग्स सोचा देर कि क्या क्या चीजें, सब कुछ मैंने इसमें बहुत ही शानदार तरीके से कवर कर लिया है. तो ऑफकोर्स ये सब जो मटेरियल रहेगा, जब जहां जो रिलेवेंट रहेगा, आई विल बी ट्राइंग टू शेयर विद यू गाइस. एंड जस्ट लेट मी जस्ट टेल यू कि ये सब चीजें कहां मिलेगी, बिकॉज क्या होगा कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम यू विल बी गेटिंग सो मच कंफ्यूज कि सर कहां है, कहां है, कहां है, बताओ बताओ बताओ. तो मैं एक बता देता हूं. देखो, सबसे पहले यू नीड टू गो टू माई वेबसाइट cmong.com. जैसे आप यहां पर चले जाएंगे, यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंटरव्यू प्रिपरेशन. Right, once you go to an interview preparation section, industrial training masterclass, यहाँ पे आपको एक section मिल जाएगा. One of the great initiative which we as a CMong team is doing for you guys is we have kept this industrial training masterclass completely free of cost. Of course, these videos are going to be on YouTube, but yes, the relevant materials which are going to be there, which are going to be needed in the course, are of course going to be uploaded in this course so that you can get the things in a structurized manner. I would highly recommend you guys to please watch the course either from YouTube or from my website. But of course, once you watch it from my website, you'll get 2-3 edge. Number one, you'll get a certificate. Number two, right, ad ka koi chakkar nahi rahega. And number three, everything is in a very structurized manner. So I would highly recommend you to watch it from my website, which is cmong.com. Agar aapko YouTube se bhi dekhna hai, to no problem. Jaise aap idhar enroll karoge, you just need to create your account. And once you go to the interview prep, industrial training masterclass, there's a free course which is there. You'll be directly redirected inside the course. Of course, over a period of time, as and when I'll be recording the course, lot of content will be uploaded here. अभी देखो ये material uploaded है, अगर आपको download करना है तो यहाँ से आप download कर सकते हो. बहुत ही शानदार तरीके से material बनाया गया है, जो भी हर एक चीज आपको needed है industrial training के लिए, वो चीज मैंने सब कुछ यहाँ पे डाल दी है इस material के थ्रू. और additionally आगे जो भी चीजें मैं यहाँ पे डालता रहूंगा वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी. और एट द एंड ऑफ कोर्स, वंस यू विल कंप्लीट इट आउट, यहाँ पे आपको दिख रहा है सर्टिफिकेट, एक सर्टिफिकेट भी आपको मिल जाएगा इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का. चलो, नाउ लेट अस अंडरस्टैंड this journey of industrial training. Sir, sabse pehla sawal, the very basic question, and that is, sir, should I do an industrial training or not? Samajh mein nahi aa raha yaar, sir, mere ko kuch logon ko poochta hu, sir, kuch log bolte kar lo, kuch log bolte nahi karo. It's a very confusing state of a mind which is troubling me out to the next level. Don't worry, I'll solve all your problems out. Let me things and discuss the things in a very very practical manner. Har ek cheez ko ek practical manner se discuss karenge, but उससे पहले मैं आपको एक इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का एक जर्नी बनाना चाहता हूं. मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप नोट्स का प्रिंट आउट ले लो, जो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग के नोट्स हैं उसके एंड में चले जाइए. एंड में आपको कुछ तो ब्लैंक स्पेसेस मिलेगी. जो भी चीजें, व्हाट एवर थिंग्स आई एम गोना बी टेलिंग आउट, रिक्वेस्ट यू टू प्लीज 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 ड्रॉ इट और यूज इट आउट, एंड सो दैट इट इज गोना बी हेल्पिंग यू ऑन अ फ्यूचर डेट. चलो, आप जर्नी को डिस्कस करते हैं कि एक इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की जर्नी कैसी रहेगी आप लोग की. लेट मी जस्ट टॉक अबाउट दोस जर्नी की जर्नी कैसी रहेगी. देखिए, वेरी इंटरेस्टिंग जर्नी.
नाउ सिंस योर आर्टिकलशिप, आपका जो आर्टिकलशिप है ये है 2 years का, तो मैं बोलता हूं 0, 1, 2, इसको और अच्छे से मैं डिफाइन करता हूं, तो 0, 12, 24, ओके यस सर, ये 2 साल का आर्टिकलशिप है जिसमें यू आर एलिजिबल टू डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, जिसमें यू आर एलिजिबल टू डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फॉर लास्ट 12 मंथ्स और लास्ट 9 मंथ्स, मतलब मिनिमम यू नीड टू डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फॉर 9 मंथ्स, कम से कम आपको 9 महीने की इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, मतलब आप एलिजिबल हो 9 से 12 महीने की इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग के लिए। पहले अलग था, अभी हम न्यू सिलेबस वाले स्टूडेंट्स हैं तो उस प्रस्पेक्टिव से आई विल कवर एवरीथिंग। नाउ यू आर एलिजिबल टू डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फॉर 9 to 12 मंथ्स, ओके सर। अब सबसे इंटरेस्टिंग थिंग कि इस इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में इफ यू वॉन्ट टू ज्वाइन एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग अकॉर्डिंग टू द ICAI, देखो एवरीथिंग आई जस्ट शो टू यू, गाइडलाइंस कहां पे लिखी हुई क्या है पहले सुन लो, अकॉर्डिंग टू ICAI यू नीड टू अपडेट योर प्रिंसिपल 3 months प्रायर, 3 महीने पहले आपको बताना पड़ेगा कि यू आर गोना बी ज्वाइनिंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, आपको 3 महीने पहले बताना पड़ेगा कि यू आर गोना बी ज्वाइनिंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, ओके सर। सर इस इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में व्हाट इज द मिनिमम स्टाइपेंड विच आई एम गोना बी गेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट बात सर, मिनिमम पैसा कितना मिलेगा ये बताओ। द मिनिमम स्टाइपेंड विच इज रिकमेंडेड बाय ICAI इज 15,000 पर मंथ, 15,000 per month is the minimum stipend which is recommended during this journey. Okay. What are the total leaves you are going to be getting during this period? Kitni leaves milengi mujhe? The total leaves I am going to be getting is 12 days. 12 din ki aapko total leaves milegi. Achha. Sir, ab isme ek aur cheez bataiye. Ki which all companies are going to be hiring for an industrial training? Us cheez ka aap tension na lijiye. Because वन ऑफ द वेरी गुड थिंग विच आई हैव डन इन माई नोट्स, अगर आप नोट्स पाएंगे हमारे थोड़ा सा आगे जब जाओगे तो यहाँ पे देखो मैंने एक बहुत ही शानदार काम किया है, एंड दैट इज आई हैव इनकॉर्पोरेटेड द लिस्ट ऑफ मोर देन 700 कंपनीज विच आर हायरिंग फॉर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, कहीं नहीं मिलेगी ये लिस्ट आपको। सर आपको कहाँ से मिल गई, बेटा आई एम इनटू दिस इंडस्ट्री फॉर ऑलमोस्ट 5 years, यू नेम द कंपनी विद स्टूडेंट्स आउट देयर राइट, और आपको ये कंपनीज की लिस्ट को लिवरेज कैसे करना है, हाउ डू यू अप्लाई इनटू दिस कंपनीज, व्हाट आर स्ट्रेटजीज यू नीड टू फॉलो व्हेन यू आर यूजिंग अ लिंक्डइन, एवरीथिंग आई विल कवर इट आउट इन दिस मास्टर क्लास। अब एक और चीज बता देता हूँ भाई, अगर आप इफ यू आर सीरियस एंड इफ यू वॉच दिस मास्टर क्लास 100%, ट्रस्ट मी नो वन कैन स्टॉप यू टू गेट इनटू द बेस्ट कंपनीज ऑफ वर्ल्ड एंड नो वन कैन स्टॉप यू टू गेट इनटू इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग। चलो सर ये लिस्ट तो मिल जाएगी आपके नोट से, बहुत बढ़िया। अब मुझे ये बताइए कि सर विच फॉर्म आई नीड टू फिल व्हेन आई एम गोना बी अप्लाइंग फॉर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, यू नीड टू फिल अ फॉर्म, फॉर्म 104। सर कैसे फिल करना है ये एक आपको एंड सेशन में आई जस्ट टेल यू आउट, एंड ऑफ द वीडियो में एक सेशन आएगा वहां पे आई टेल यू आउट हाउ डू यू नीड टू फिल इट, व्हाट ऑल थिंग्स आर नीडेड व्हेन यू आर गोना बी फिलिंग इट। वन प्रो टिप आई जस्ट वांटेड टू शेयर विद यू, व्हेनेवर यू आर गोना बी फिलिंग दिस फॉर्म, ऑफ कोर्स लॉट ऑफ थिंग्स विल हैपन, लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स विल कम इन, द रीजन बीइंग द प्रिंसिपल और अ चार्टर्ड अकाउंटेंट अंडर होम यू आर गोना बी गेटिंग रजिस्टर्ड, ही और शी माइट फेस लॉट ऑफ इशूज, उनको काफी सारी दिक्कतें और इशूज और प्रॉब्लम्स आएगी, तो उसके लिए ये जो एक गाइडलाइन दी है कंपनीज के लिए राइट, अगर आप किसी प्रिंसिपल के रजिस्टर्ड में, मान लो यू आर गेटिंग रजिस्टर्ड अंडर CA शिवम पलन, मेरे अंडर रजिस्टर हुए एंड आई डोंट नो हाउ टू, मेरे को पता ही नहीं SSP पोर्टल पे कैसे करना है, आई एम वेरी न्यू टू दिस, तो आप अपने जो भी पर्सन के अंडर यू आर गेटिंग रजिस्टर्ड शेयर दिस डॉक्यूमेंट विद हिम और हर राइट, बिकॉज यहाँ पे देखो एक ICAI ने ना पूरा डिटेल बताया है कि हाउ डू यू रजिस्टर, व्हाट ऑल थिंग्स यू नीड टू डू टू क्रिएट अ वैकेंसी राइट, SSP पोर्टल में कंपनीज को क्या क्या करना होता है, ये डॉक्यूमेंट आप शेयर कर सकते हो। सर ये डॉक्यूमेंट्स कहाँ मिलेंगे, अगेन CAmong.com वेबसाइट पे जाएंगे, जैसे आप वहां पे जाएंगे देखो आपको इधर मैंने डाल के रखा है ओवरव्यू अबाउट इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग प्रैक्टिकल गाइड विच इज शेयर्ड बाय ICAI, ये वाली गाइड आप यहाँ से इधर को डाउनलोड का बटन दिया गया, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे एज एंड व्हेन यू डू इट आउट इजीली आपको ये गाइड मिल जाएगी। ओके चलो ये गाइड आपको काफी बार हेल्प करेगी। अब आ जाते हैं सर नोट्स पे, कुछ चीजें मैं आपको नोट्स से कवर करना चाहता हूं, ठीक है सर। सबसे पहली चीज, व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ डूइंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, सबसे बड़ा फायदा क्या है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का, द बेस्ट थिंग विच यू गेट
when you do an industrial training is PPO. What is PPO? PPO is pre-placement offer. एग्जाम्पल देता हूं, प्रैक्टिकली समझाऊंगा, मजा आएगा, ध्यान से सुनिएगा. मेरा एक स्टूडेंट है जिसका नाम है शुभम, राइट. मेरा एक स्टूडेंट है शुभम सिंह, राइट. व्हेन आई वाज मेकिंग दिस कोर्स आई जस्ट स्पोक टू हिम. ही इज माय जीआर बैच स्टूडेंट. व्हाट इज जीआर? जीआर इज अ गेटिंग इंटरव्यू रेडी वर्कशॉप, व्हिच इज अ वर्कशॉप व्हिच वी डू इट फॉर अ क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट. इस बंदे का ध्यान से देखेंगे, पूरा प्रैक्टिकल केस स्टडीज ले रहा हूं, आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी. एंड काफी बार आपको सेशन के दौरान ही आपको रेफरेंसेस मिल जाएंगे. यू कैन रीच आउट टू द पीपल, आउट पीपल आर देयर टू हेल्प यू आउट, प्रोवाइडेड यू नो हाउ टू आस्क फॉर हेल्प, व्हिच आई विल टीच यू इन द लिंक्डइन सेशन. बट अभी ध्यान से देखते हैं इस बंदे का. अगर आप ध्यान से देखेंगे, एक आर्टिकलशिप कोई तो एक फॉर्म से हुआ है. मुझे नहीं पता कितने लोग इस फॉर्म को जानते हैं, बट इसका आर्टिकलशिप मुझे देख के लग रहा है या एदर इट इज अ मिड साइज फॉर्म और अ स्मॉल फॉर्म. हाँ जी सर, हमें भी यही लग रहा है देख के. वेरी वेरी गुड. बंदे ने After doing an, इसका तो ओल्ड सिलेबस में था तो अर्लियर द केसेस वर डिफरेंट, बट इसने 2 साल का आर्टिकलशिप यहां पे किया. आफ्टर ही डिड एन आर्टिकलशिप ऑफ 2 years, ही शिफ्टेड टू इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. ही शिफ्टेड टू इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. कहां किया बंदे ने इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग? कोलगेट पे किया. सर इसने कैसे अप्लाई किया? व्हाट वाज द स्टेप्स? व्हाट वाज द इंटरव्यू क्वेश्चंस आस्क्ड? ये भी तो हमें बताइए, विच इज गोइंग टू बी हेल्पिंग मी टू क्लियर एन इंटरव्यू. डोंट वरी गाइज, तुम्हारे भाई ने तुम्हारे लिए इतना बढ़िया काम किया है, राइट. अगर आप नोट्स पे जाएंगे, नोट्स मैंने आपके लिए ना बहुत खतरनाक काम किया है. आप देखो, जैसे आप एंड ऑफ अ नोट्स पे जाएंगे, मैंने कंपनी वाइज जैसे HSBC कितना स्टाइपेंड देगा, कुछ अच्छी कंपनीज का जितना हो सका मेरे से उतना मैंने डाला है. ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मैं LMS में, जो मेरा CMO की वेबसाइट है, उस पर आई ट्राई टू इनकॉर्पोरेट एवरीथिंग, है ना, कि किसका कितना स्टाइपेंड था. जैसे कोलगेट है ना, तो कोलगेट में 30,000 उसको स्टाइपेंड मिला था. एक HR राउंड था, एक इंटरव्यू राउंड था, उसमें उसको ये क्वेश्चंस पूछे. एवरीथिंग इज इनकॉर्पोरेटेड इनटू द नोट्स इन अ सच अ मैनर दैट इसके बाहर तक कुछ नहीं आएगा. बट हाँ, मैं अभी भी कह रहा हूँ, यू नीड टू कंप्लीट दिस कोर्स इफ यू जेन्युइनली वांट टू गेट इनटू द गुड कंपनीज. चलो बात करते हैं इस बंदे का केस. इस बंदे का इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग यहाँ से हो गया. अब इस बंदे ने, मैंने जब बात कर रहा था शुभम से, राइट, तो आई वॉज स्पीकिंग टू हिम एंड आई आस्क्ड हिम, शुभम You got placed into Starbucks after you became a CA. आप Starbucks में place हो गए यार, ये तो बहुत शानदार काम हुआ. मैंने उसको पूछा यार कि what was the advantage which you have got of doing an industrial training? तुम्हें फायदा क्या हुआ ये मुझे बताओ, बाकी सब चीजें मेरे लिए secondary है. Do you know what he said? He said that one of my very good friend or my manager with whom I was working in Colgate, he shifted his company to Starbucks. And when I cleared my journey of a chartered accountancy, He called me up and said that Shubham, are you interested to join Starbucks? And literally he joined the Starbucks. अच्छा, तो सबसे पहला advantage जो मुझे मिला of doing an industrial training was, one of the best advantage which I have got of doing an industrial training is, sir, कि मुझे एक corporate culture मिला. And some, I've got an opportunity to work with the top companies. But अब मुझे PPO का case समझाने दो. PPO is a very interesting case. PPO is what? PPO is, Very interesting case where you get a pre-placement offer. दूसरा केस दिखाता हूं आपको pre-placement offer का, जिसको आपको देख के बड़ा मजेदार आएगा. काफी सारे स्टूडेंट्स, जैसे ये हर्ष पटेल का केस है, काफी सारे स्टूडेंट्स, लॉट ऑफ स्टूडेंट्स मूव फॉर एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इनटू मैनेजमेंट कंसल्टिंग. लॉट ऑफ स्टूडेंट्स मूव फॉर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इनटू मैनेजमेंट कंसल्टिंग. अब BCG ऑफकोर्स इट ऑफर्स अस मंथली स्टाइपेंड ऑफ मोर देन 1 lakh rupees. हाँ जी सर. अब मैंने इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग BCG में किया. माय ड्रीम वाज गेटिंग इनटू कंसल्टिंग. आई जेन्युइनली वांटेड टू वर्क इनटू कंसल्टिंग, बट ट्रस्ट मी, आफ्टर बिकमिंग अ CA द जर्नी इज टफर, बिकॉज इसके बाद लॉट ऑफ पीपल गॉट अ क्लैरिटी. काफी लोगों को क्लैरिटी मिल जाती है लाइफ में कि नहीं यार, मुझे ऑडिट नहीं करना, या मुझे टैक्स नहीं करना, या मुझे एक्सपेंसिव थिंग नहीं करनी. आई वॉन्ट टू गेट इनटू कंसल्टिंग, आई वॉन्ट टू गेट इनटू IB, आई वॉन्ट टू गेट इनटू इक्विटी रिसर्च, आई वॉन्ट टू गेट इनटू FP&A डोमेन. डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट एस्पिरेशंस. But if you get a clarity during this journey, which I'll be giving it to you in this session, where I'll help you to decide a domain, and over a period of time, we'll make some good resumes as well. So what happened is here, आप ध्यान से देखिए, बंदे ने industrial training किया, उसके बाद इसको BCG से offer मिल गया to continue as an associate. What is this? This is a pure case of PPO, where he got a pre-placement offer. ऐसे एक केस नहीं है, मैं आपको 1000 cases दिखा सकता हूँ. अभी देखिएगा स्क्रीन पे, right? दूसरा केस गौरव अग्रवाल, अगेन सेम चीज, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की, BCG में ज्वाइन कर लिया. एक और केस देखते हैं, राइट, ये PPO का केस नहीं है. हाँ, ये देखिए आशना जी, राइट, इन्होंने इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की, HSBC से वहीं ज्वाइन कर ली. आप देख रहे हो,
राइट। अब सबसे बढ़िया और बेहतर चीज क्या हो सकती है, ऐसे मेरे पास बहुत सारे केसेस है, राइट। राघवेंद्र, ही वर्क्ड एज अ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इन गोल्डमैन, ही जॉइंड इनटू दिस, मेनी ऑफ देम आर माय स्टूडेंट्स, राइट। तो इसलिए मेरे पास काफी सारे लोगों का जर्नी है। तो ये सबसे बढ़िया चीज क्या हो गई सर मेरे साथ, द बेस्ट थिंग इज दैट आई एम गेटिंग अ प्री प्लेसमेंट ऑफर। एंड यू नो वॉट, मेनी अ टाइम्स यू माइट बी ऑफर्ड अ सीनियर पोजिशन, आपको एक सीनियर पोजिशन ऑफर कर दी जाएगी इन टू द कंपनी बिकॉज दे बिलीव दैट कि सिंस यू ऑलरेडी वर्कड हियर। प्लस हायरिंग इज अ पेनफुल प्रोसेस, दे डोंट वॉन्ट टू गो थ्रू दैट प्रोसेस। आपका काम देखा हुआ है, आपकी चीजें देखी हुई है, डेफिनेटली आपको एक एच मिल जाएगा। एक चीज ध्यान से सुनिए सर, क्या हर एक कंपनी पीपीओ ऑफर करेगी? डस एवरी कंपनी विल ऑफर मी अ प्री प्लेसमेंट ऑफर? मान लो, ध्यान से सुनिए, आई हैव डन एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम बीपीसीएल, नाम सुना होगा, भारत पेट्रोलियम, गाड़ी में तेल भराते होंगे इसका। हाँ जी सर, बीपीसीएल से इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की। अब एक चीज मैं बता देता हूं, फ्यू इंडस्ट्रीज आर ऑफ अ इनहेरेंट नेचर और सच अ नेचर दैट द पीपीओ विल नॉट बी ऑफर्ड। जैसे कि काफी बार मैंने नोटिस किया है, व्हेन आई वाज स्पीकिंग टू लॉट ऑफ स्टूडेंट्स एंड आई हैव सीन फ्रॉम द जर्नी ऑफ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स, व्हेन यू आर डूइंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम पीएसयूज, एक डिसएडवांटेज ये हो जाता है इन पीएसयू के, यू माइट नॉट गेट अ पीपीओ, आपको प्री प्लेसमेंट ऑफर नहीं देंगे, आपको ऑफर नहीं दिया जाएगा। छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, उससे आपको समझ में आएगा। एक मेरी स्टूडेंट है जिसका जर्नी में she have worked with PSU, उसने एक PSU में काम किया, देखिए है ना, इन्होंने एक PSU में काम किया। After she has worked with PSU, उसको ऑफर नहीं आया PSU से। You know what PSU से, देखो it said that कि if you get a percentage above 60% in your CA final, we will put your name in your ICI campus placements. Because देखो इनका पूरा process tender through होता है and everything is going to be going in a very different manner. अगर PSU में जाना है तो उसका process काफी अलग है as compared to other companies, which I'll explain you over a period of time. But yes sir, अब इसमें क्या होता है ध्यान से समझिए, even if you have done an industrial training, ये आपको बोलेंगे चलो आप सीए बन गए ना, हाँ जी सर सीए बन गए, आप उनके पास गए बोलेंगे सर नाउ प्लीज गिव मी अ जॉब ऑफर, और मोस्टली दे विल बी रीचिंग आउट टू यू। पीएसयू में मोस्टली ये नहीं होगा, दे विल से दैट अच्छा आपको कितने परसेंटेज, 60 एंड अबव है मोस्ट ऑफ द डिफरेंट कंपनीज, डिफरेंट पीएसयूज ऑफ डिफरेंट क्राइटेरिया, सम पीएसयूज विल से 65% एंड अबव, सम पीएसयू विल से कि भैया आपका क्या रैंक है, राइट। और सम ऑफ द कंपनीज विल आल्सो आस्क फॉर अ रैंक, वो भी मैं बताऊंगा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। जैसे क्रिकेट में मेरा एक स्टूडेंट ने इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किया, उसको बोला कि भैया ठीक है, उस बंदे ने बोला कि सर आई वांट टू कंटिन्यू, कंपनी ने बोली कि भाई आपका रैंक ही नहीं है, सो सॉरी बिकॉज ऑफ विच विल नॉट बी एबल टू अलाउ यू टू कंटिन्यू इन आर फॉर्म। सो दैट इज आल्सो केसेस, ऐसे भी केसेस होते हैं। अब इसका क्या समझ लेते हैं, अब इन्होंने क्या बोला कि आपको 60% अबव अगर आपको आए तो वेरी गुड, दे विल शॉर्टलिस्ट यू इन अ कैंपस, अगर नहीं आए तो कोई बात नहीं, आप दूसरी कंपनी में ढूंढ लीजिए, थैंक यू टाटा बाय बाय, पीएसयू में दिक्कत हो जाती है, ठीक है। एंड नाउ सपोज इफ आई गॉट अबाउट 60%, तो अगेन दे विल पुट माय नेम इन द आईसीए कैंपस, अगेन आई नीड टू अपीयर थ्रू एन इंटरव्यू प्रोसेस, नाउ आई विल बी गेटिंग सिलेक्टेड एंड वंस आई गेट सिलेक्टेड आई विल गेट एन ऑफर लेटर, नाउ प्रोसेस। बट देयर आर लॉट ऑफ गुड कंपनीज वेयर, जैसे कि आप यश गुप्ता का देखिए, गोडेडी में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किया, वहीं पे कंटिन्यू किया और बाद में उन्होंने स्विच कर लिया, थिंग्स हैव चेंज्ड, पीपल हैव डन देयर गुड जर्नीज आउट ड्यूरिंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग। अब सबसे बड़ी चीज जो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में जाके मिलती है, और वो ये है, यू गेट अ गुड नेटवर्क ऑफ द पीपल। इसके साथ साथ वन ऑफ द वेरी गुड थिंग इज यू गेट अ हायर पैकेज आफ्टर बिकमिंग अ सीए, एंड व्हेन एवर आई हैव सीन कि व्हेन यू आर गोइंग फॉर आईसीए कैंपस और व्हेन यू आर गोइंग फॉर ऑफ कैंपस प्लेसमेंट्स ऑल्सो गाइज, योर शॉर्टलिस्टिंग विल बी एटलीस्ट 2 to 3 times हायर एज कंपेयर टू अदर कैंडिडेट्स, 2 to 3 times ज्यादा आपको कंपनीज मिलेगी, और मिनिमम स्टाइपेंड तो 15,000 है ही। इसके साथ साथ आपको एक स्पाइक मिलेगा, प्लीज अंडरस्टैंड दिस टर्म्स वेरी केयरफुली बिकॉज दिस इज समथिंग विच इज यूज्ड इन द इंडस्ट्री मोर एंड मोर, एंड दिस इज हाईली यूज्ड व्हेन यू गो टू अ कंसल्टिंग डोमेन। व्हाट इज कंसल्टिंग, विल कवर इट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, बट स्पाइक क्या होता है, स्पाइक का मतलब होता है अनएक्सेप्शनल वर्क डन इन अ करियर और जर्नी इज कॉल्ड एज अ स्पाइक, अनएक्सेप्शनल, कुछ तो अनोखा, मतलब क्या सर समझिए, 3 जगह आपको स्पाइक मिलता है मेजरली, फर्स्ट होता है एकेडमिक्स, सेकेंड यू विल गेट इट ओवर अ वर्क एक्सपीरियंस, एंड थर्ड इज एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज।
सच सच बताता हूँ, प्रैक्टिकली बात करेंगे। देखो, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में काफी सारे स्टूडेंट्स आफ्टर ज्वाइनिंग अ सीए कोर्स मोस्ट ऑफ देम आर नॉट एबल टू डू इट, दैट इज अ फैक्ट, राइट। तो यहाँ पे तो हम स्पाइक बिल्ड कर नहीं पाते हैं। एकेडमिक्स में अगर आपका रैंक आया, अगर आप स्मार्ट किड हो तो भैया आपको मिलेगा, नहीं तो फिर इट्स टफ। वन ऑफ द वेरी गुड वे एंड बेस्ट वे टू बिल्ड अ स्पाइक इज अ वॉक। जो काफी सारे स्टूडेंट्स जिनकी प्रोफाइल्स मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऐसे मेरे पास हीरो स्टूडेंट्स है, आई हैव अ लिस्ट ऑफ 1000 प्लस स्टूडेंट्स व्हिच आर देयर, राइट। दोज़ हू हैव बिल्ड अ वेरी गुड स्पाइक इन द जर्नी, राइट। अब देखो इस केस में मुझे क्या लगता है, अब इनके केस में क्या हुआ है, इनको शायद रैंक नहीं आई थी, इस वजह से बीसीजी ने इन्होंने एब्जॉर्ब नहीं किया, इनको पीपीओ नहीं दिया। सर क्या बिग फोर से आर्टिकलशिप करने के बाद डू आई गेट एन अपॉर्चुनिटी टू डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग? द आंसर इज येस, प्रोवाइडेड यू नो हाउ टू कन्विंस द पीपल आउट। कन्विंसिंग इज अ स्किल विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब प्रॉब्लम क्या है सर, समझिए प्रॉब्लम, लेट अस अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एंड वॉट इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम, है ना। दिक्कत कहाँ आएगी आपको मैं बताता हूँ, दिक्कत ये आएगी कि आपकी आर्टिकलशिप जो है, योर आर्टिकलशिप इज ऑफ 2 years ओनली, और उसके बाद आपको मिलेगी 6 months की स्टडी लीव एंड आफ्टर दैट यू आर एलिजिबल फॉर योर एग्जाम्स। ओके सर, सर आई हैव वन डाउट, टेल मी कि सर ड्यूरिंग द 6 months ऑफ अ स्टडी लीव विल आई गेट दिस स्टाइपेंड? क्या यहां पे मुझे स्टाइपेंड मिलेगा, क्या यहां पे मुझे स्टाइपेंड मिलेगा? द आंसर इज बिग नो, बिकॉज योर आर्टिकलशिप और इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इज ऑलरेडी कंप्लीटेड ड्यूरिंग दिस पीरियड, यू आर नॉट एलिजिबल फॉर अ स्टाइपेंड हियर। बट द अर्लियर केसेस वर डिफरेंट, पहले आपकी आर्टिकलशिप 3 साल की होती थी और इस 3 साल में यू नीड टू अपियर फॉर सीए फाइनल एग्जाम्स, फिर उसके बाद आपका रिमेनिंग आर्टिकलशिप कंप्लीट करनी होती है। तो सिंस योर आर्टिकलशिप वॉज नॉट कंप्लीटेड एंड यू आर एलिजिबल टू सम लीव्स, दैट इज वाई कंपनीज वर पेइंग यू सम स्टाइपेंड। अभी इस केस में आपको स्टाइपेंड स्टूपेंड नहीं मिलेगा ड्यूरिंग दिस 6 months ऑफ अ जर्नी। ओके सर, नाउ वन ऑफ द बैड थिंग विच हैज हैपेंड, ठीक है, and one I'll just discuss every pros and cons and accordingly you decide whether you want to go for industrial training or not, and if you are decided your mind, dekho sabse pehle mindset ekdam sahi hona chahiye before the starting this course. Agar aapka mindset sahi rahega na to aap is 8 se 9 ghante ke course ko badhiya se daba ke aap dekh paoge, you will enjoy this course and you will complete it out anyhow, right? But if you are not having a proper mindset, agar mindset bana liye na, trust me, no one can stop you to get into the best companies of world. During this journey, I'll ensure that you have everything known regarding an industrial training, how to apply, what all procedures, how to create a resume, LinkedIn, every damn thing. But agar aapka haane haane chal rahe, if you're thinking ki nahi yaar kar leta hun, dekh leta hun, ho jayega to chale jaunga, aisa nahi, right? So that is there. Chalo, now let us discuss what all problems you will face when you will do an industrial training. The first biggest problem is it might impact your CA final studies to some extent. Why? Let me talk about it. Dekho, please understand, lot of industries might plot you to some remote location. Kuch companies ke plant remote location mein hote hai, jaise ki maan lo Galaxy ya HUL ya Nestle. Nestle ka koi to bhi ek plant hai, Trident ka plant maan lo, Trident is a company which manufacture towels. या बैट शीट, है ना, तो उनका प्लांट लोकेशन है लुधियाना में कोई तो भी एक छोटी सी जगह पे, इट्स वेरी टफ फॉर यू टू गो टू दैट लोकेशन, दैट इज फर्स्ट। सेकंड, इश्यूज विद द वर्क टाइमिंग, है ना, जनरली कुछ इश्यूज हो सकते हैं वर्क टाइमिंग का, ऐसा कोई स्टैंडर्ड टाइमलाइन तो कहीं लिखा नहीं है कि 10 से 6 आपको, इट्स ऑफकोर्स रिटन इन द ब्रोशर, बट कंपनीज माइट फॉलो इट, कंपनीज माइट नॉट फॉलो इट, दैट इज सेकंड। थर्ड, what is the case is here is lot of companies have MIS. what is MIS? so MIS is management information system where companies are going to be preparing their financial statements, balance sheet every month end. so har ek month end pe aapka thoda sa late setting ho sakta hai, so that might be case. but ek cheez achhi hai, dekho purani industrial training mein ek buri cheez thi jo aapke isme hat chuki hai and which you should be happy of and which might give you an edge to do an industrial training also. let me just show it to you, let me also talk about that. duration of industrial training, ab isme kya hota tha, pehle duration of industrial training was 9 months to 18 months, theek hai, aur isme generally aapko 3 mahine ki study leave milti thi, industrial trainings mein aisa hota tha. अभी आपका क्या हो गया है, अभी द वन ऑफ द बेस्ट थिंग इज दैट यू हैव अ फिक्स्ड इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ऑफ 9 months to 12 months पीरियड,
एंड ऑफ द आर्टिकल छुपे हैं, और इसमें कोई स्टडी लीव और छुट्टी का कोई चक्कर ही नहीं है। तो आपका प्योर प्योर 12 महीने का इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग होगा या 9 महीने का इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग होगा, डिपेंडिंग ऑन व्हेन यू आर जॉइनिंग इन, ठीक है। तो दैट इज अ गुड थिंग। यहां पे क्या होता था कि आपको स्टडी लीव भी 3 महीना मिलता था, और फिर काफी लोगों को बाद में अटेम्प्ट डेफर करना पड़ता था, तो उस चक्कर में अटेम्प्ट मिस आउट हो जाते थे। तो वो एक चीज नहीं होगी आपके साथ। एक चीज अच्छी रहेगी कि भैया या आर्टिकलशिप करो या इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करो, डज नॉट मैटर। पहले क्या होता था, आर्टिकलशिप वालों को मिलती थी 6 महीने लीव, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग वालों को मिलती थी 3 महीने की लीव। बट पॉलिसी, अरे पॉलिसी नहीं सुनते थे वो लोग। वो लोग बोले ठीक है यार, तुमको काम करना है, बात करता हूँ। तो दैट वॉज द थिंग्स विच वर गोइंग इन अर्लियर डेज, बट नाउ आई थिंक एवरीथिंग इज सॉर्टेड फॉर यू गाइज इफ यू आर प्लानिंग टू डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, राइट। अच्छा, अब एक चीज बात करते हैं, और क्या दिक्कत हो सकती है। दूसरा सबसे बड़ी दिक्कत होगी यहाँ पे, प्रिंसिपल माइट नॉट अलाउ यू टू ज्वाइन। व्हाई? देखो यार, पहले क्या होता था, अगेन अर्लियर डेज व्हेन द इंडस्ट्रियल व्हेन द आर्टिकलशिप वॉज फॉर 3 इयर्स, 3 साल की आर्टिकलशिप होती थी, राइट, आखिरी के 9 महीने में आप इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग के लिए भी ऑप्ट कर सकते थे। इसमें लिखा था, देखो क्या लिखता है, बिटवीन 9 to 18 मंथ्स ड्यूरिंग द लास्ट 2 इयर्स ऑफ अ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, ठीक है। तो आपने मोटा मोटी 2 साल तो आपने प्रिंसिपल के साथ काम कर दिया, या 2 साल नहीं तो व्हाट्स केस में यू हैव वर्कड विथ योर प्रिंसिपल फॉर 1.5 इयर्स, राइट। 1.5 इयर्स, राइट, 1.5 इयर्स के लिए आपने मिनिमम तो काम किया ही है प्रिंसिपल के साथ। अब न्यू स्कीम में आपको मिनिमम प्रिंसिपल के पास 1 साल काम करना है। प्रिंसिपल बोलेगा यार, शुरू के इनिशियल फर्स्ट 2 to 3 मंथ्स ऑफ योर आर्टिकलशिप, 2 to 3 मंथ्स तो मैंने आपको ट्रेनिंग दी, इस पीरियड में आपने काम करना सीखा, राइट। और जब रिटर्न देने की बारी आई, दैट टाइम यू आर टॉकिंग अबाउट कि मैं सेकेंड ईयर में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ले लूंगा, तो प्रिंसिपल हो जाएंगे एंग्री। प्रिंसिपल हो जाएंगे, बोलेगा कि ये कर्नाटक, व्हाट द हेल इज दिस, आई विल नॉट अलाउ यू फॉर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग। अच्छा, एक और केस वार्निंग दे देता हूँ, कुछ कंपनीज ने किया है, यू शुड नो इट। कुछ कंपनीज ने बोला पहले कि हम आपको 15,000 का स्टाइपेंड देंगे, आर्टिकलशिप में 15,000 का स्टाइपेंड देंगे। जैसे ही आपने प्रिंसिपल को बोला कि सर मेरे को इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग के लिए जाना है, उन्होंने बोला कि बेटा स्टाइपेंड इस पर ICAI मान लो इस 4,000 rupees, तो डिफरेंशियल आप हमें 11,000 rupees इंटू आपने 12 महीने काम किए, वो पैसा आप हमें वापस करें। कुछ कंपनीज ने ऐसे भी किए, CA फर्म्स ने, क्या वो कर सकते हैं, आई डोंट नो। करना चाहिए क्या? नहीं किया है, बट ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। I'm just warning you for all the cases. Sir, but the problem is, if I go to my principal, sir, the biggest problem is if I go to my principal and tell them, ki, sir, I need an industrial training, will they allow me? To be honest, 50% they will say no. 50% they'll say yes. Achha, ab yes bol diya toh koi dikkat nahi. Ab no wale cases mein kaise convince kar sakte hai? Number one, since every company have, if the company is bigger, if the articleship firm is a bigger firm, you can ask the partner, प्यार से बात करिए, 3 मंथ्स प्रायर आप उन्हें बात कर लीजिए कि सर आई वांटेड टू परस्यू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, इफ आई गेट इनटू अ गुड कंपनी देन ओनली आई लीव, अदरवाइज आई विल नॉट लीव, दैट इज वन थिंग। बॉस बोला नहीं नहीं नहीं, आई कांट अलाउ यू टू डू दैट। तो सेकंड ऑप्शन यू आर लेफ्ट विथ, यू नीड टू टेक अ रिस्क थोड़ा सा, एंड यू नीड टू पुट अ पेपर्स, टेल देम कि सर मुझे इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करना है, मैं रिजाइन करना चाहता हूँ, राइट। जस्ट देयर थोड़ा सा 3 महीने आपको लाइफ में यू माइट फेस अ प्रॉब्लम, यहाँ पे आपको दिक्कत रहेगी, ठीक है, यहाँ पे आपको दिक्कत रहेगी कि 3 महीने में बॉस बोलेगा नहीं यार यार कचरा काम दे देगा, दे ही माइट गिव यू कॉपी पेस्ट वर्क और आई विल नॉट सेंड यू टू क्लाइंट प्लेस, ये सब चीज़ें इशूज आ सकते हैं, ठीक है। एवरी कंपनी, एवरी ऑर्गेनाइजेशन हैव अ डिफरेंट जर्नी ऑफ नोटिस पीरियड। जैसे कि फ्यू बिग फोर्स हैव अ 2 मंथ्स, फ्यू बिग फोर्स और फ्यू कंपनीज हैव अ 1 मंथ नोटिस पीरियड, और कुछ कंपनीज अच्छी रही तो बोलेगी बेटा जिस दिन मिलेगी उस दिन मुझे बता देना, अगले 7 दिन में आई विल रिलीज यू, यू कैन जॉइन इन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग। वर्स्ट टू वर्स्ट केस अगर मना कर दिया बॉस ने, आप बोलिए कि सर मुझे ज्वाइन करना है, नहीं मानते तो आप बोल दीजिए कि सर आई वांटेड टू ज्वाइन इन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग एंड आई वांट टू रिजाइन, ठीक है। तो आप फिर रिजाइन करोगे, 3 महीने का प्रोसेस रहेगा या 2 महीने का प्रोसेस रहेगा, जितना भी रहेगा प्रोसेस देख के लेना, बिकॉज आपको 12 महीने का आर्टिकलशिप करना ही है मिनिमम राजा, तो उस जोश में नहीं आ जाना, राइट। 13 महीने का भी करोगे तो चलेगा आर्टिकलशिप, कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज मेरे पास कितने महीना चाहिए, 9 to 12 है ना, तो मैं इधर क्या कहते हैं 11 महीने का इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग कर लूंगा। Now, very, very important thing. Sir, if I wanted to do an industrial training in my last year of an articleship, मैं ढूंढना कब से चालू करूँ? आपको ढूंढना पड़ेगा बेटा। Sir, very, very important. अगर आपको last 1 year में industrial training करना है, तो I would highly recommend you
to at least start searching and start watching this course and share this course with your friends at least जब आपके 6 months complete हो गए industrial training के, और 6 months complete हो गए articleship के, और आपके इधर 6 महीने बचे, because आपको ढूंढना, ये process में जाना थोड़ा time लगेगा, एकदम से नहीं होगा, it will take some time, please understand this, ठीक है, मैं तो 6 months recommend कर रहा हूँ, right? Because आपके पास कितना महीने का time है, इधर आपके पास 9 months का time रहेगा ढूंढने के लिए. अगर आपको अच्छी कंपनी मिल गई, वेल एंड गुड, नहीं मिली तो ऑफ कोर्स डेफिनेटली यू कैन रीच आउट टू मी, और डेफिनेटली आई कैन ऑल्सो हेल्प यू टू गाइड इन, बट ये एक पीरियड बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा, और मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि अगर आपका आर्टिकलशिप चालू हो गया है, 6 महीने कंप्लीट हो गए हैं, तो आपको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ढूंढना चालू कर देना चाहिए, या एटलीस्ट एक कोर्स देख लो, आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि कैसे ढूंढना है, क्या करना है, आपको पूरा फंडलिंग सिस्टम समझ में आ जाएगा, आपको कैसे रीच आउट करना है, होम टू रीच आउट टू, होम टू कनेक्ट टू, एवरीथिंग विल बी कवर्ड है, ठीक है. चलो अब बात करते हैं सर, और क्या दिक्कतें आ सकती है, ये मैंने प्रॉब्लम का सोल्यूशन बता दिया है ना. अब काफी बार क्या होता है कि द कंपनीज माइट टेल यू दैट शिवम विल प्लॉट यू इन FPNA रोल, राइट, और व्हाट इज FPNA, आई विल कवर इट आउट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, डोंट वरी, इट्स मोर ऑफ अ बिजनेस प्लानिंग रोल, ठीक है, और आई माइट प्लॉट यू इनटू द मैनेजमेंट कंसल्टिंग रोल, और आई माइट प्लॉट यू तो इक्विटी रिसर्च रोल, बाय साइड और सेल साइड, कुछ फैंसी फैंसी टर्म्स आपको बता देंगे, एंड दे माइट नॉट गिव यू दैट रोल, दैट इज व्हाट इज सीन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, है ना. काफी लोगों को बोल देते हैं कि विल प्लॉट यू इनटू इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, पर बैठ के उनको दे देते हैं फंड अकाउंटिंग रोल, बच्चा क्या कर रहा है, बैठ के अकाउंटिंग एंट्रीज मार रहा है, ठीक है, तो दैट इज दैट. तो ये एक थोड़ा सा डाउनसाइड हो सकता है, बट इसके लिए एक सॉल्यूशन ये है कि यू नीड टू अंडरस्टैंड द रोल वेरी प्रॉपरली, एंड वन ऑफ द प्रोटिप ध्यान से सुनेंगे, द प्रोटिप इज टॉक टू समवन हु हैव ऑलरेडी वर्कड इनटू दैट इंडस्ट्री. ये मैं लिंक्डइन सेशन में दिखाऊंगा कि आप कैसे बात कर सकते हो और कैसे ढूंढ सकते हो उस कंपनी में कौन काम कर रहा है, तो विच आई टीच यू देयर, बट यस, यू नीड टू एटलीस्ट टॉक टू समवन हु हैज डन एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग देयर. अच्छा, लास्ट थिंग, सिंस द ड्यूरेशन ऑफ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इज लेस, पहले कितना था, राइट, पहले थोड़ा ड्यूरेशन ज्यादा था बट अभी कम हो गया, यू कैन डू इट 12 months, सो यू माइट नॉट गेट अ बेटर एक्सपीरियंस, बिकॉज यहाँ पे आपने काम किया 12 महीने, यहाँ पे काम किया 12 महीने, थोड़ा सा एक्सपोजर उतना अच्छा नहीं रहेगा जितना वो है, बट अगेन इट्स अप टू योर लर्निंग कर्व, बट इफ यू आर अ स्मार्ट किड, आपको बहुत ज्यादा एज मिल जाएगा. नाउ लेट मी टॉक अबाउट फ्यू ऑफ द केसेस व्हिच इज देयर, व्हिच आई जस्ट वांटेड टू डिस्कस विद यू. ये देखो, ये प्योर PPU केस नहीं है, बट हाँ, इसने बंदे ने स्विच कर लिया, एक एज मिला कि इसके पास कंसल्टिंग था, देखो इसके पास कंसल्टिंग था, he again shifted to the Accenture consulting, but of course Accenture consulting is tech consulting, which we'll discuss it over a period of time, but yes, of course usko consulting ka edge mil gaya, same company mil gayi inko. ha, ab ek aur cheez, sir I have done an industrial training from DLF, maine DLF se industrial training ki, ye bande ne treasury mein industrial training ki thi, ab he wanted to shift to big four after this, oh my god, articleship ki mazaa se, industrial training ki DLF se, अब जाना है बिग फोर, क्या मैं जा सकता हूं? द आंसर इज यस, प्योर केस इन फ्रंट ऑफ यू, आपके सामने दिख रहा है, बंदा ने शिफ्ट कर लिया. सर बेटी कैसे पॉसिबल हुआ? इट्स ऑल अबाउट हाउ यू टेल योर स्टोरी, आपको अपने आप को प्रेजेंटेशन और स्टोरी टेलिंग सीखना चाहिए, विच ऑफकोर्स आई विल टीच यू, जब आप CA बनोगे, एक मेरा कोर्स होता है गेटिंग इंटरव्यू रेडी, राइट, उस कोर्स में मैं पूरा डिटेल में सिखाता हूँ, और बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन लाइव कोर्स होता है, बहुत मजा आता है, तो उस कोर्स में जब आप आओगे तो मैं आपको ये सब सिखा दूंगा, बट हाँ, उसका टेंशन ले लीजिए कि सर इफ आई जॉइन एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम देयर कैन आई स्विच टू एन बिग फोर, द आंसर इज येस, विच इज इन फ्रंट ऑफ यू, दैट इज वॉट आई वॉन्टेड टू शो. वन ऑफ द परसेप्शन विच लॉट ऑफ स्टूडेंट्स हैव कि बिग फोर हायर नहीं करते इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग के लिए, अब देखो बिग फोर्स भी आजकल बहुत स्मार्ट हो गए, उन्हें पता है कि आफ्टर बिकमिंग अ CA इफ आई स्टार्टेड हायरिंग समवन, इट्स अ टीडियस प्रोसेस, इट्स अ प्रॉब्लमेटिक प्रोसेस, तो बिग फोर ने भी क्या किया, अभी से इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग हायर कर लिया, 6 महीने का लीव पे जाएगा, राइट, उसके बाद वो फिर से आएगा, एंड ड्यूरिंग दिस पीरियड आई विल हायर हिम, एक तरीका ये. दूसरा, व्हाट बिग फोर्स ऑल्सो डू, सिंस देयर इज अ लिमिट ऑफ नंबर ऑफ पार्टनर्स, नंबर ऑफ आर्टिकल्स विच कैन बी रजिस्टर्ड अंडर अ पार्टनर, तो वो लोग क्या बोलते हैं, फर्स्ट ईयर में विल आस्क यू टू रजिस्टर्ड अंडर अनदर फॉर्म, After 1 year of an articleship, we will ask you to do an industrial training with our Big Four. Industrial training with our Big Four. ये भी करता है. क्या Big Four industrial training के लिए hire करता है? The answer is yes. But the provided you need to have some good references and connects. Yes. ये केस मैंने बता दिया था. ये केस भी मैंने बता दिया.
केस भी मैंने बता दिया, देखो सर बिग फोर में पॉसिबल है ट्रांसफर, यस। अब ये बढ़िया इंटरेस्टिंग केस है, इस बंदे को इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किया इसने। देखो सब खेल है कहानी बेचने का और अपने आप की कहानी बना के बेचने का। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग मिड साइज फॉर्म से किया बंदे ने, यस सर। ही वर्क विद अ फाइनेंस टीम इन यूनिलिवर, बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम व्हेन ही वाज स्टडीइंग हिज एएफएम और एसएफएम, राइट, सीएफएनएल का पढ़ाई किया, उसको बड़ा इंटरेस्ट आया कि नहीं भैया हमें जाना है इक्विटी साइड, आई वांट टू गेट इनटू इक्विटी रिसर्च, राइट। ही डिड अ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम टॉप कंपनी। ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ही ऑल्सो स्टार्टेड परस्यूइंग सीएफए, एंड वंस ही क्लियर्ड हिज सीए जर्नी ही मूव्ड टू एम्बिट कैपिटल एज अ इक्विटी रिसर्च। आपको काफी सारी प्रोफाइल्स जो दिखेगी ना, जितने भी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की प्रोफाइल है ना, उनकी प्रोफाइल बहुत ही शानदार है, एंड यू विल सी दैट दे आर गेटिंग इनटू वेरी गुड कंपनीज बिकॉज दे हैव इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, दे हैव अ एज। और कुछ नहीं तो वर्स्ट केस में यार मेरी कंपनी मेरे को हायर कर लेगी, दैट इज अ एज। एंड लॉट ऑफ पीपल सेज दैट आफ्टर बिकमिंग अ सीए सर थोड़ा सा लाइफ टफ हो जाता है, ये हो जाता है। देखो लाइफ इज ऑफ कोर्स गोना बी टफर एवरी डे, दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम। Question is, are you ready to work for it? And if you're a smart kid, if you started working now onwards, if you decided a domain where you want to get into, something like that. Yes, of course, over a period of time, this required a huge preparation. Inhone, I think, is just worked on financial model and stuff. Usko edge mila. Yes, ispe main aunga ki PSU ka hiring kaise hota hai, main dikhaunga thodi der baad. Abhi apan aate hain. Sir, sabse bade question pe. Right. Ki why do companies hire for industrial training? कंपनी को क्या फायदा है भाई इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग? सीधी साफ बात बताऊं, द फैक्ट इज कॉस्ट लेस। लॉट ऑफ पीएसयू, लॉट ऑफ कंपनीज विल ऑफर यू बिटवीन द रेंज ऑफ 15 टू 1.5 लाख पर मंथ, ठीक है। अच्छा, अब कोई कंपनी 15,000 में एक ट्रेंड बंदे को जिसमें दिमाग है उससे काम करवा रही है, राइट, इट्स वेरी चीपर फॉर देम, right? So that is a good opportunity, and that is why a lot of companies will hire for industrial training, ठीक है? So that is there. इसके अलावा काफी सारे उनको भी benefits होती हैं. Lot of people will say that we are seeing you as an industry leader and we want you to develop into a leadership function from a start onward, and definitely we are looking for a long term resource. जो भी चीजें मैंने कब बातें discuss की थी, duration 9 to 12 months I have covered, minimum stipend I have covered, 12 leaves in each year of a practical training, this is what I have already covered. अच्छा, फॉर्म कैसे बनाए 104, इस पर सेपरेट वीडियो आ जाएगा, पुट अ सेपरेट वीडियो ऑन दिस, बट यस, यू नीड टू फिल आउट अ फॉर्म 104. व्हेन योर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग विल बी कंप्लीटेड, एसएसपी पोर्टल में क्या स्टेप्स है, दिस इज व्हाट आई हैव डन, बट आई विल ट्राई टू इनकॉर्पोरेट इट ऑन अ लाइव सेशन. 105, यू नीड टू फिल इट आउट व्हेन योर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग विल बी डन, गाइस, तो ये आपको फिल आउट करना है, ठीक है. उसके भी प्रोसेस एंड स्टेप्स आई जस्ट इनकॉर्पोरेटेड इन अ वेरी शॉर्ट मैनर. सर, फर्स्ट क्वेश्चन इज ओनली फर्स्ट अटेम्प्ट candidates, those who have cleared their intermediate in first attempt will be getting an edge? The answer is no, not necessarily true. जरूरी नहीं है सर. बाकी लोगों को जिनको ज्यादा attempts है, जिनका articleship उतनी अच्छी नहीं है, उनको भी edge मिलता है, ठीक है. One of the case, one of my very good student, he had worked with first firm, then he have taken a transfer, second firm में गया, now he have done industrial training, अभी वो बहुत अच्छी company में काम कर रहा है, उसका मैं दिखाऊंगा आपको profile, right? This is what the profile is. He is getting into working in a good company. Second, sir, क्या internships big four वालों को ही preference दी जाती है? अरे नहीं भाई, आपकी आंखों के सामने मैंने दिखाया इतने सारे screenshot, ये देखो, mid size firm से गया भैया Unilever, right? Mid size firm से गया भारत पेट्रोलियम, इसका industrial training का photo नहीं है, ये big four वाला है, right? ये भी again mid size firm से ही move to this, right? So there are lot of cases इनका industry. देखो बट जैसे ये बी एस आर वाला बंदा है ना, ही हैव ऑल्सो मूव्ड फ्रॉम बी एस आर टू दिस. वन ऑफ द एज ऑफ बिग फोर इज दैट बिग फोर हैव अ स्टैंडर्डाइज नोटिस पीरियड, तो उनको देना ही पड़ता है, उनके पास ऑप्शन नहीं रहता है. छोटी सी फर्म थोड़ी कभी कभी नाटक कर सकती है, बट अगेन इट थोड़ा सा आप कन्विंस करोगे तो दे विल बी हैप्पी टू रिलीव. नेक्स्ट, फ्यू इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग्स फर्म्स माइट रिक्वायर यू टू कंप्लीट योर बी कॉम, और कुछ का रहता है कि आपके इतने परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए इन बीकॉम, या यू शुड बी डूइंग अ ग्रेजुएशन, बट ऐसा ज्यादातर मैंने नहीं देखा है. पीएसयूज में कभी कभी होता है, बट वैसे कोई दिक्कत नहीं आएगा. सर, इफ आई वांट टू गेट इनटू आईबी, अब देखो वन ऑफ द वेरी गुड थिंग इज दैट इफ यू गेट योर स्टार्ट योर कंपनी विद आईबी, यू कैन वेरी इजिली मूव टू एन आईबी साइड वंस यू हैव डन योर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. जनरली क्या होता है, आफ्टर बिकमिंग अ सीए लॉट ऑफ पीपल थिंक्स ऑफ चेंजिंग अ डोमेन एंड वांटेड टू गेट इनटू आईबी. And it's really tough for them that time to move because they don't have any exposure. I would always prefer a candidate who have done an industrial training into IB.
आ जा भाई तू मिड ऑफिस में, वन ऑफ माई वेरी गुड स्टूडेंट मयंक रस्तोगी, ही डिड हिज इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम एचएसबीसी, एचएसबीसी से इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किया बंदे ने। अभी बंदे ने आफ्टर ही क्लियर्ड हिज जर्नी ही गॉट एन ऑफर फ्रॉम जेपी मॉर्गन मिड ऑफिस रोल पैकेज अराउंड 21 लाख फिक्स्ड, प्लस वेरिएबल भी अच्छा मिलता है यहाँ पे, 6-7 लाख का वेरिएबल मिल जाता है। अरे इतना रैंकर नहीं है ओ भाई, इज नॉट अ रैंकर, काफी सारे रैंकर स्पेसिफिक पैकेज। You know why? Because he had a good industrial training and after he cleared his journey, he prepared well. He was my GR batch student. काफी अच्छा हमने उसको preparation किया. He learned financial modeling and stuff. So, which we taught him during this journey out and which helped him out. Get into good companies. काफी बार आप सुनोगे कि there is a huge edge given to the candidates. Those who have done an articleship into that audit are getting a good industrial training. The reason for the same is, काफी बार आप ये सुनोगे, क्यों? क्योंकि major vacancies, guys, are into finance domain. सबसे ज्यादा वैकेंसीज आपको फाइनेंस डोमेन में आएगी। सर व्हाट इज फाइनेंस डोमेन एंड व्हाट ऑल रोल्स आर इंक्लूडेड इनटू द फाइनेंस डोमेन, नेक्स्ट सेशन में हम कवर करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट। बट यस, ये होता है क्योंकि फाइनेंस में ज्यादा वैकेंसीज है, दैट इज द केस, बट डोंट वरी, आई विल टेल यू आउट हाउ डू यू ओवरकम दिस। ओके सर, व्हाट आर द टिपिकल वर्किंग आवर्स? यस, तो वैसे तो इट्स 9-10 to 6 रहता है, बट सम डेज इट माइट बी सैटरडे वर्किंग और संडे वर्किंग डिपेंडिंग ऑन द वर्क टाइम एंड इफ आई टोल्ड यू द एमआईएस रिपोर्टिंग एंड स्टफ इज देयर, यू नीड टू डिवोट मोर टाइम। डू वी गेट अ स्टाइपेंड ड्यूरिंग अ स्टडी लीव? नो, द आंसर इज नो, यू डोंट गेट अ स्टाइपेंड, राइट? एंड इफ यू वांटेड टू ड्रॉ एनीथिंग आउट, द स्पेस वॉज गिवन हियर, यू कुड हैव यूटिलाइज्ड, ठीक है। चलो, नाउ लेट अस मूव टू वन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग विच आई वॉन्टेड टू टेल यू आउट, कि सर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग करने के बाद, इफ आई डिड माय इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम एनी ऑफ द गुड कंपनीज, हाउ वुड माय सीवी लुक लाइक आफ्टर डूइंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग? मतलब आज मैं ये सेशन देख रहा हूँ, आफ्टर 2 ईयर्स हाउ वुड माय सीवी और रेज्यूमे लुक लाइक, ये तो दिखाओ सर। लेट मी शो यू सम ऑफ द सैम्पल रेज्यूमेस विच विल हेल्प यू टू ओपन अप योर माइंड सेट एंड विच विल हेल्प यू थिंक यार देखो दिस इज वॉट आई एम गोना बी गेटिंग। ओके, सो लेट मी शो यू सम ऑफ द रेज्यूमेस विच आर देयर, which will just get an edge and idea for you guys. ये अभी आपके लिए relevant नहीं है, but this might be helpful for you after you've done your industrial training. तो देखो, मैंने industrial training किया, I've incorporated this industrial training work here in my resume, and then I've incorporated my articleship work and basic extracurricular activities and stuff which is there, right? This is a CV for one of my student who did an industrial training into Colgate and then he got placed into Starbucks, right? तो edge मिला ना भाई ये CV में, कितना edge मिला जो बाकी लोगों के पास नहीं है, which you will get when you will do an industrial training. Are you guys getting it? Right? And trust me guys, you will not cry after becoming CEO. और आपको टेंशन ही नहीं है कुछ नहीं, तो भैया ये कंपनी तो मेरे को एब्जॉर्ब कर ही लेगी। चलो और 2-3 केसेस देखते हैं। जैसे कि वन ऑफ माई वेरी गुड स्टूडेंट डिड इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम गोल्डमैन, ही गॉट ऑफर फ्रॉम लॉट ऑफ कंपनीज लाइक नोमोरा, राइट, एंड लॉट ऑफ IB फर्म्स विच आर देयर। यार ऐसे ऑफर मिल जाते हैं यार, ठीक है। अब देखो इस तरीके से यू कैन जस्ट स्प्लिट इट आउट व्हेन यू आर डूइंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, आपका जब हो जाएगा तब इस तरीके से आप दिखा सकते हो, एक एज मिल जाएगा आपको। वन ऑफ अ वेरी गुड स्टूडेंट हु डिड एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम HSBC, अब उन्होंने देखो HSBC से किया था, राइट, HSBC में किया एंड देन ही पुट इट आउट टू दिस, ही करेंटली गॉट इनटू JP Morgan, 21 लाख का पैकेज है, राइट। एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ऑफकोर्स ही वॉज माई GR बैच स्टूडेंट, तो हमने उसको फिर सिमुलेशन एंड फाइनेंशियल मॉडलिंग मैंने कोर्स करवाया उसको, एंड डेफिनेटली गॉट अ गुड एज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। तो ये पूरा उसको एक एज मिल गया आफ्टर बिकम अ CA किया उसने, प्री रिजल्ट बैच ज्वाइन किया GR की, विच वॉज एन इंटरव्यू वर्कशॉप, तो उधर उसको और CV को पॉलिश करके वी इंश्योर दैट हिज CV इज इनटू दिस एंड ही गॉट प्लेस्ड इनटू JP Morgan। ऐसे काफी सारे CVs हैं, आई कैन जस्ट शो इट टू यू, राइट। दिस इज अ CV फॉर वन ऑफ द स्टूडेंट हु वर्क्ड विद नाइका, नाइका से इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किया। अब देखो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का ज्यादा बड़ा है काम लोगों का एज कम्पेयर टू दिस, ऑफकोर्स शी वॉज वर्किंग डेलॉइट नाइका, करंटली शी गॉट प्लेस्ड इनटू यूनिलीवर, राइट। ऑफकोर्स द पैकेज इज समवेयर अराउंड आई थिंक 19 लाख फिक्स्ड एंड सम वेरिएबल कंपोनेंट इज देयर। दिस इज अ स्टूडेंट हु डिड इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग फ्रॉम ब्रैकेट, ठीक है, एंड देन ही गॉट इनटू सम ऑफ द गुड कंपनी। अब इसका देखो, इसका CV में 2-2 गैप था आर्टिकलशिप का, यहाँ पे इन्होंने रैकेट का काम किया, अब ये बढ़िया सी कंपनी में ही गॉट प्लेस्ड इनटू विच कंपनी, लेट मी जस्ट सी, हाँ ही गॉट प्लेस्ड इनटू बेलावेटा, राइट। तो यार इतना एज मिल रहा है, इतना एक एडवांटेज मिल रहा है व्हेन यू आर डूइंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग। आई होप द बेसिक इज क्लियर टू यू कि व्हाट इज द जर्नी ऑफ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, हाउ यू आर गोना बी अप्लाइंग एंड व्हाट ऑल स्टेप्स आर देयर।
राइट अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए एंड डेफिनेटली इट्स अ स्मॉल रिक्वेस्ट टू शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स बिकॉज वी आर रनिंग अ वेरी गुड इनिशिएटिव टू हेल्प एवरी स्टूडेंट्स टू गेट इनटू द बेस्ट कंपनीज ऑफ अ वर्ल्ड एंड दैट इज वाई वी आर ट्राइंग टू अपलोड एंड दैट इज वाई वी हैव अपलोडेड दिस वीडियो ऑन यूट्यूब एज वेल एज ऑन आर LMS पोर्टल फ्री ऑफ कॉस्ट राइट एंड वी हैव पुट अ हेल लॉट ऑफ एफर्ट फॉर यू गाइस सो दैट यू कैन गेट इनटू द बेस्ट कंपनीज ऑफ वर्ल्ड राइट एंड लेटर ऑन डेफिनेटली किसी दिन मिलेंगे तो आपसे जरूर पार्टी लेंगे बट वो बात अलग है बट डेफिनेटली द इंटेंशन इज टू हेल्प यू आउट गाइस नाउ लेट अस मूव टू द थर्ड पार्ट ऑफ अ सेशन द फर्स्ट पार्ट आई जस्ट टोल्ड यू अबाउट बेसिक स्टफ सेकंड आई टोल्ड यू अबाउट रेज्यूमेस ऑफकोर्स विल प्रिपेयर अ रेज्यूमे अबाउट इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग डोंट वरी अबाउट इट आई वाज जस्ट शोइंग यू हाउ योर रेज्यूमे विल बी लुकिंग आफ्टर टू इयर्स दैट इज देयर नाउ लेट अस अंडरस्टैंड वन ऑफ द वेरी इंटरेस्टिंग थिंग मेरे को दो सेक्टर्स अभी कवर करना है The first sector which I wanted to cover is the startup sector. Second, I wanted to cover a PSU sector. In those sectors ke baare mein mujhe aapse discussion karna hai so that you can understand ki what is an edge of joining a startup versus what is the edge of joining some PSUs which are there. Over a period of time, I'll discuss about different companies and firms which are there like IB mein kya hoga, isme kya hoga. Don't worry, in the next session, we are going to be discussing about this. The next session is of course we have going to be discussing about a domain wise guidance which will help you to understand and decide the domain jaise ki we'll be discussing all the different domains over a period of time in the next session but yes abhi in this session before we conclude I wanted to understand and ask you to do a small homework as well and make you understand regarding two different sectors and domain the first sector is a startup because startups mein kafi sare log jo hote hain does an industrial training and they get a very good edge of doing an industrial training in a startup. Now I'll tell you my journey. Before I move forward, I just wanted to share my journey with you guys because you should know me before I'm teaching you out. So I'm into this industry for 5 years, guys. And one of the USP we have, which we have is you name the company with students out there. We have trained and placed more than 13,000 students. I'm alumni of IIM Indore. I did a faculty development program for there. I'm a very good storyteller, which you'll understand over a period of time when we'll move forward to the session. I did my articleship from EY. After that, I joined Udaan. Udaan is a startup which is into B2B space. And of course, we are a business partner with Oyo. I am a top voice on LinkedIn with 155,000 followers on the future data graph. Dekh rahe ho, of course, it's going to be more. I got featured at Times Square. And one of the best things is that we have launched an AI interview bot for the CA industry, which is there, which I'll just show it to you over a period of time. So during my journey, when I worked with Udaan, my journey was very interesting and startup mein working karne ka ek fayda hota hai but let us understand what is a startup startup ka matlab hota hai an organization built to grow fast ek aisi company jo banayi gayi hai tezi se badhne ke liye agar koi cheeze dheere dheere chal rahi hai it is not a startup Now, it is a saying in a startup world, 1 year of work experience in a startup is considered as 2 years of work experience. Why? Because startup world mein most of the things are unorganized. Most of the things are need to be dealt in a very fast manner. Aaj maine socha kal ho jana chahiye. Baat khatam. Because the world is very dynamic. Right? Agar aapne dekha hoga, 5 saal pehle ya 10 saal pehle, agar aapne kabhi Swiggy, Zomato, Ola, Uber ka naam nahi suna. But bhai, aaj ki tarikh mein, these are very habitual. Right? आज जितने भी आपके फोन में ऐप्स है उसमें से ज्यादा 50% आर ऑफ अ स्टार्टअप कंपनीज इन शॉर्ट स्टार्टअप है स्विगी जोमेटो स्टार्टअप आप समझ रहे हो लेंसकार्ट स्टार्टअप है बोट स्टार्टअप है क्या है ये ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो बनाए गए हैं तेजी से बढ़ने के लिए विच इज बिल्ट टू ग्रो वेरी फास्ट एंड दैट इज व्हाट अ स्टार्टअप इज नाउ व्हाट इज एन एज ऑफ यू डूइंग एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इन स्टार्टअप योर लर्निंग विल बी वेरी नाइस नाउ लेट मी जस्ट टेल यू व्हाट इज द एज यू विल बी गेटिंग व्हेन यू डू एन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इन स्टार्टअप The first edge which you will be getting is the exposure across multiple roles. Now understand one thing. Startups is most of the startups are going to be running on the based on a funding. Yes, sir. Whenever you are going for any of the startups, see the type of funding which they have. Series A, Series B, Series C, Series D. Agar zyada usko funding mil chuki hai, maan lo D tak pahunch gaya ya E tak pahunch gaya hai. Matlab ki everything must be structurized there. But agar A or B funding stage mein hai ya pre-seed round mein hai, so there are a lot of startups which are there. Lot of startups which are there where you will be plotted into the finance function and you might be handling a multiple roles aapko bolega finance mein dale to aapko de diya ki finance accounting tax fp&a aap sab dekh lo so that might be there hai na
That is a good advantage when you go to a startup. But huh, what is the disadvantage? Disadvantage might be if you are getting into this startup which is very very structurized, तो आपको एक सब डोमेन देंगे. हाँ, ये बाकी इंडस्ट्रियल में भी तो ये होगा. इफ यू ज्वाइन यूनिलीवर तो आपको थोड़ी बोलेंगे कि यूनिलीवर का पूरा फाइनेंस देख लो. नॉट गोना बी हैपनिंग. दे विल बी प्लॉटिंग यू अंडर वन ऑफ द फाइनेंस फंक्शन. उसमें दे माइट प्लॉट यू अंडर वन ऑफ द रोल, राइट? तो दैट इज देयर ऑफकोर्स. बट हाँ, एक स्टार्टअप में एक जीए हो जाता है आपके साथ. दूसरा, द लर्निंग अपॉर्चुनिटी इज रियली नाइस बिकॉज द डिसीजन टेकिंग एबिलिटी इज वेरी वेरी फास्ट. लेना ही पड़ता है भाई. अब मान लो कि कोई प्रॉब्लम आ गया उबर में, किसी ने बोला कि देयर इज अ प्रॉब्लम, द ड्राइवर इज मिसबिहेविंग. यू नीड टू टेक अ फास्ट एक्शन, यू नीड टू डिफाइन अ फास्ट पॉलिसी, नहीं तो ब्रांड इमेज वैसे ही खराब हो जाएगा. आर यू गेटिंग इट? तो प्रॉब्लम्स आर वेरी ह्यूज, तो लर्निंग अपॉर्चुनिटीज आर वेरी गुड एनफ. वर्क एनवायरमेंट, मैं आई विल टेल यू, व्हेन आई जॉइंड अ स्टार्टअप आई वाज टोल्ड नॉट टू वेयर फॉर्मल्स. आई लाइक, ब्रो आई वेयर्ड अ फॉर्मल इन माय आर्टिकल शिप ड्यूरिंग द एंटायर जर्नी. नहीं, आपको फॉर्मल नहीं पहनना है, आपको चाहिए हाफ पैंट में आइए, कोई दिक्कत नहीं है. वर्क एनवायरमेंट एकदम चिल फ्लेक्सिबल. हाँ, बट कभी कभी दो भी बजते थे, तीन भी बजते थे, तो दैट इज अ डिसएडवांटेज. वन ऑफ द वेरी गुड थिंग अबाउट अ स्टार्टअप इज द नेटवर्किंग, ट्रस्ट मी. बिकॉज स्टार्टअप में क्या होता है, इफ यू परफॉर्म वेल यू विल ग्रो वेरी फास्ट. इफ यू डोंट परफॉर्म यू ऑफ कोर्स नीड टू रिजाइन. बट वंस यू रिजाइन यू विल जॉइन सम डिफरेंट कंपनीज आर ऑफर, दैट इज द. तो क्या होता है कि से फॉर एग्जांपल व्हेन आई वर्क्ड विद उड़ान, अभी आधी से ज्यादा उड़ान की टीम इज नाउ विद वर्किंग विद Zomato. या मोस्ट ऑफ देम आर वर्किंग विद आइदर ई कॉमर्स में क्या है, मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजोन एंड Zomato, ब्लिंकिट. तो मेरे जितने भी लोग थे जिसके साथ हुम आई वॉज वर्किंग इन उड़ान, मोस्ट ऑफ देम आर वर्किंग विद दिस कंपनीज. तो मेरे पास अभी बहुत अच्छा नेटवर्क है. अगर इफ आई वॉन्ट टू कॉल समवन Zepto, आई कैन जस्ट कॉल देम, दे आर माई गुड फ्रेंड्स. तो नेटवर्क इतना स्ट्रांग बनाए ना वहाँ पे, दैट इज रियली नाइस, राइट? दैट इज देयर. नेक्स्ट, करियर ग्रोथ. ऑफकोर्स करियर ग्रोथ इज गुड इनफ इन अ स्टार्टअप बिकॉज वंस यू क्लियर योर जर्नी, दे माइट गिव यू अ डायरेक्ट ऑफर. स्टार्टअप से तो मिल ही जाता है, बोले आ जाओ. वन ऑफ माई वेरी गुड स्टूडेंट, ही डिड एन ऑडिट ऑफ वन ऑफ द स्टार्टअप, Rapido का उसने ऑडिट किया था. अभी Rapido ने उसको हायर कर लिया, राइट? आई फॉरगेट हिज नेम, हिज सरनेम इज गुलाटी समथिंग. ही जॉइंड Rapido बिकॉज वन ऑफ द वेरी गुड रीजन इज उसने ऑडिट किया था. ऑडिट में फाइंड आउट सम फाइंडिंग, स्टार्टअप ने बुला जा, हमको तेरा काम अच्छा लगा. एंड वन ऑफ द वेरी गुड थिंग इज कंपनसेशन इज रियली नाइस, राइट? प्रोवाइडेड दे हैव अ गुड फंडिंग्स, प्लस दे गिव यू एन ESOPs. बट अगेन कंपनसेशन इज प्योरली फंडिंग बेस्ड. फंडिंग है, पैसा है तो चलाएंगे, नहीं है तो भैया जय श्री राम. फायरिंग भी होता है, हायरिंग भी फास्ट होता है, फायरिंग भी फास्ट होता है. तो दैट इज अ डिसएडवांटेज ऑफ, राइट? नेक्स्ट, रिकॉग्निशन बहुत होता है. वन ऑफ माई वेरी गुड फ्रेंड श्रेया वाजपेयी, शी इज वर्किंग विद Zomato. शी सेज दैट भाई अगर तेको सीखना है ना, ज्वाइन कर ले इधर, बिकॉज ह्यूज लर्निंग विल बी देयर. यस, इफ यू डोंट परफॉर्म आपको बोलेंगे जय श्री राम निकलिए, वी आर नॉट एबल टू रिटेन यू एनी मोर. So that is what it is. Recognition भी रहेगा, impact भी रहेगा, that is there. Work life balance, देखो ऐसा कोई, it's all about work. आप काम करके दे रहे हो, we don't have a problem. आप रात को 2 बजे बैठो, 4 बजे बैठो, that is not a problem. But हाँ, again pressure रहेगा because deadlines. तो ये सब चीजें हैं. तो this is what an advantage and disadvantage of working into the startup. तो if you are really interested, really passionate, bang on, do one thing. I've given you the list of startups. This is one of your homework. आप इंटरेस्टेड हो पहले देखिए इन स्टार्टअप्स के नाम पढ़िए, सेक्टर पढ़िए. काफी बार क्या होता है कि यार मुझे नहीं आ रहा, मुझे हेल्थ केयर में नहीं जाना. इल्ले आई डोंट वांट टू बिल्ड माय करियर इनटू हेल्थ केयर. बट ऑफ कोर्स वंस यू डिसाइड योर सेक्टर, जैसे कि मेरा जर्नी था ई कॉमर्स, तो मैं ई कॉमर्स में अब कोई भी कंपनी में जाऊंगा ना इंटरव्यू के लिए, तो मेरे को फट से ले लेंगे कोई भी. द रीजन इज दिस बिकॉज आई हैव ऑलरेडी वर्क विद ई कॉमर्स उड़ान, राइट? तो यू नीड टू डिसाइड विद सेक्टर यू आर इंटरेस्टेड इन टू. आपको क्या लगता है कौन सा सेक्टर बढ़ने वाला है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम? आई विल टेल यू हाउ डू यू रिसर्च अबाउट अ सेक्टर. बट आपको जस्ट अभी सोचना चालू करना है. एंड ऑफ कोर्स दिस माइट बी पॉसिबल दैट कि ये लिस्ट थोड़ी सी पुरानी हो गई है व्हेन यू आर वॉचिंग दिस लेक्चर आफ्टर वन ईयर टू ईयर व्हेन एवर यू आर गोइंग टू बी वॉचिंग इन. छोटा सा काम कर लेना, गूगल पे जाके सर्च करना लिस्ट ऑफ टॉप स्टार्टअप्स इन इंडिया, विल गेट अ लिस्ट. उधर से आप देख लेना कौन से स्टार्टअप्स है. अभी जिस दिन मैं नोट्स बना रहा हूँ उस दिन ये सब टॉप स्टार्टअप्स है. तो कैन जस्ट गो थ्रू दैट लिस्ट कि हाँ भाई मेरे को कल्टफिट अच्छा लगता है, जा सकते हो. कुछ स्टूडेंट्स काम करते हैं वहाँ पे, कुछ स्टूडेंट्स ने इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग की है. तो दैट इज दैट. येस ऑफकोर्स आई वुड हाईली रिकमेंड यू टू चेक द डिस्क्रिप्शन लिंक. अगर आप यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हो तो इसका डिस्क्रिप्शन लिंक ढंग से चेक करिए. बहुत सारी लिंक्स, बहुत सारी चीज़ें और डिटेल्स यहाँ पर डली हुई है. तो इज्जत से देखोगे तो आपको एक एज मिल जाएगा. चलो आगे बढ़ते हैं. स्टार्टअप का हो गया, पीएसयू की बात कर लेते हैं. PSUs,
काफी लोगों को एक होता है कि सर आई वॉन्टेड टू गेट इन टू पी एस यू, मेरे को एक एज चाहिए, मेरे को मेरे सीवी में पी एस यू का नाम चाहिए. ऑफकोर्स वर्किंग इन टू पी एस यू माइट हेल्प यू आउट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. द फर्स्ट रीजन कि सम ऑफ द पी एस यू विल प्रिफर अ कैंडिडेट हु हैव ऑलरेडी वर्क विद पी एस यू, काफी बार हो जाता है. दूसरा, कुछ लोगों को चाहिए रहती है स्टेबिलिटी इन अ लाइफ एंड सम पीपल वॉन्टेड टू सी हाउ डज अ पी एस यू फंक्शन वर्क. ऐसा नहीं है कि पी एस यू में काम नहीं होता. नाउ इट इज पी एस यूज आर ऑल्सो वेरी एग्रेसिव, दे आर वर्किंग विद लॉट ऑफ गुड टॉप एम बी एस विच आर देर, दे आर वर्किंग विद अ वेरी गुड टीम्स. बट येस, वन ऑफ द डस्ट डिसएडवांटेज इज द पी पी ओ विच इज अ प्री प्लेसमेंट ऑफर विच दे माइट नॉट ऑफर. दे विल बी ऑफरिंग यू पी पी ओ प्रोवाइडेड यू हैव अ गुड परसेंटेज और यू गॉट अ रैंक और यू आर इन टू देयर क्राइटेरिया और पैरामीटर. ठीक है, अब ये कुछ पी एस यूज की लिस्ट है जो आप गो थ्रू कर सकते हो कि भाई ये है पी एस यूज का प्योर आपको वेकेंसीज मिल जाएगा. जो कैसे, एक प्योर एक नोटिस या टेंडर के फॉर्म में आता है जो मैं एक अलग से बताऊंगा कैसे ढूंढना है, राइट? तो वो एक चीज पे मैं सेशन लूंगा आगे, डोंट वरी अबाउट इट. बट येस, लेट अस अंडरस्टैंड द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेज. जॉब सिक्योरिटी अभी तो आपके लिए नहीं है, बट वंस यू क्लियर एंड वंस यू ज्वाइन इन पी एस यू तो फायरिंग इतना जल्दी नहीं होता है. बट स्टार्टअप में तो भैया इट्स ऑल अबाउट हाउ यू परफॉर्म. वर्क लाइफ बैलेंस एकदम चल रहेगा, एकदम लेट सेटिंग नहीं होगा आपका, राइट? जैसे स्टार्टअप्स में बिठा देंगे आपको रात रात भर. ये चीज है. एक्सपोजर टू अ लार्ज सेक्टर ऑपरेशंस है ना. काफी बार क्या होता है कि कुछ पीएसयू के काफी सारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं एंड ऑफ कोर्स देयर आर फ्यू प्रोजेक्ट्स व्हिच विल बी गिवन टू द गवर्नमेंट ओनली. वो एक एज मिल जाता है ना, वो चीज आपको एक बढ़िया चीज मिल जाएगा. ठीक है, फ्यूचर रोल्स के लिए मैंने बताया कि अगर आपका कुछ अबव 60% आ गया तो भैया आपकी लाइफ सेट है, आपको पीएसयू में डायरेक्ट एंट्री मिल गई है तो है ना, तो ढूंढना ही नहीं है. कैंपस कैंपस काफी बार आपको एक एज उस तरीके से भी मिल जाता है. ठीक है, तो एक बार जस्ट गो थ्रू द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस. नाउ लेट अस कम टू वन ऑफ द वेरी इंटरेस्टिंग लिस्ट ऑफ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग. कहाँ कहाँ मैं इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग कर सकता हूँ, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट लिस्ट फॉर यू गाइस व्हिच विल गिव यू एन एज. ठीक है, ऑफकोर्स दिस इज अ लिस्ट व्हिच आई हैव ट्राइड टू इनकॉर्पोरेट एज मच कंपनीज एज पॉसिबल आफ्टर स्पीकिंग टू लॉट ऑफ पीपल, लॉट ऑफ स्टूडेंट्स. आई हैव ट्राइड टू कलेक्टेड द लिस्ट राइट फ्रॉम आईसीआई एंड डिफरेंट प्लेसेस और उसके बाद ये लिस्ट बनी है. ठीक है, इस लिस्ट में अराउंड लेट मी सी हाउ मेनी कंपनीज वी हैव इनकॉर्पोरेटेड. वी हैव ट्राइड टू इनकॉर्पोरेट 755 कंपनीज विच आर देयर. 755 कंपनीज हमने इनकॉर्पोरेट की हैं जो अलग अलग सेक्टर्स और रीजन वाइज हैं. नाउ प्लीज सी वन थिंग, एटलीस्ट नाउ यू नीड टू स्टार्ट गोइंग थ्रू द लिस्ट ऑफ कंपनीज विच आर हायरिंग फॉर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग एंड विच ऑल सेक्टर्स देयर इन टू. नाउ लेट अस टॉक अबाउट कि रीजन वाइज विच रीजन हैव द हाईएस्ट इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ऑप्शंस. वेस्टर्न रीजन में आपको हमेशा थोड़ी ज़्यादा कंपनीज दिखेगी, सदर्न में, फिर नॉर्दर्न में, फिर ईस्टर्न में एंड सेंट्रल में. देखो जनरली नॉर्दर्न बेल्ट में ज़्यादा आपको मैन्युफैक्चरिंग नहीं मिलेगा. वेस्टर्न में यू गेट मोर ऑफ अ मैन्युफैक्चरिंग बिकॉज इट्स महाराष्ट्र एंड योर गुजरात, राइट? तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको मैन्युफैक्चरिंग मिल जाता है. सदर्न स्टेट में काफ़ी ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग मिल जाएगा, राइट? तो दैट इज देयर. बैंगलोर साइड जाओगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा स्टार्टअप कल्चर मिल जाएगा, विच इज देयर. तो मुंबई में कुछ कंपनीज हैं, दिल्ली में हैं. तो व्हाट आई हैव डन इज मैंने क्या किया था, तो देखें कंपनी नेम, विच इंडस्ट्री दे आर इनटू, उनका हेड ऑफिस कहाँ पे, मोस्टली दे विल बी हायरिंग यू इन दैट रीजन एंड ये कौन सा रीजन का है. काफ़ी बार कुछ लोगों को होता है कि नहीं यार अपने को अपने इंदौर में ही चाहिए, तो आप देख लो भैया इंदौर की इस कंपनी है, ये कंपनी इज गोना बी हायरिंग फॉर दिस, यू कैन जस्ट सी थ्रू इट. आई वुड हाईली रिकमेंड यू टू बी प्लीज बी ओपन माइंडेड व्हेन यू आर थिंकिंग अबाउट अ लोकेशन कि सर मेरे को इसी सिटी में चाहिए. इल्ले डोंट डू दैट, प्लीज कीप योर माइंड सेट ओपन व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग एंड वी आर थिंकिंग ऑफ इट कि नहीं भैया आई वांट अ आई एम रेडी टू वर्क इन टू डिफरेंट रीजन ऑफ दैट विल गिव यू एन एज. ठीक है, अब जैसे आईटीसी, तो आईटीसी मोस्टली विल बी हायर यू फॉर अ कोलकाता लोकेशन, ईस्टर्न रीजन में आपको प्लॉट करेगी. तो ये सब मैंने डाला हुआ है. मेरे को एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको जो सेक्टर पसंद है वो आप देख लीजिए. मैं एक छोटा सा आपके लिए काम करूंगा. मैं क्या करूंगा, इस लिस्ट को एक्सेल फाइल में डाल देता हूँ, राइट? सो दैट यू कैन पुट अ फिल्टर एंड देन यू कैन सी इट आउट. यस, कहाँ मिलेगी एक्सेल फाइल, एलएमएस में जाओगे, वहाँ पे डे वन पे विल गेट दैट लिस्ट. यू कैन जस्ट फिल्टर इट आउट एंड सी बेस्ड ऑन द सिटी, बेस्ड ऑन द रीजन, बेस्ड ऑन द सेक्टर्स एंड व्हाटएवर यू वांट टू डू इट आउट. बट बिफोर यू कम टू द टुमारोस क्लास और बिफोर यू कम टू द नेक्स्ट सेशन, हाईली रिकमेंड यू टू डू टू थिंग्स, राइट? मटेरियल का इज्जत से प्रिंट आउट ले लेंगे, जो मटेरियल दिया गया है, मटेरियल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, प्लस यू विल गेट इट ओवर एलएमएस, दैट इज देयर. Second, right, go through this list before you're going to be coming in because we are going to be discussing about the different domains and sectors. तब आपको ये नहीं पता होना चाहिए कि यार सर ये तो समझ में नहीं आ रहा. आप देखो बढ़िया से, right? And if you're serious, please watch the 100% masterclass. It will give you, definitely give you an edge to get into the companies which you're targeting. And if you're liking this course and if you're liking the content,
प्लीज डोंट फॉरगेट टू शेयर विद योर फ्रेंड्स, कर दो यार, उसका भी भला हो जाएगा, दुआ मिलेगी, जीवन में आगे बढ़ोगे, राइट? सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड फॉर टुडेज सेशन. आई होप यू हैव एंजॉयड दिस सेशन. विल मीट यू इन द नेक्स्ट सेशन. थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर. So GIR was beyond the expectations. We met so many people, we met so many mentors. ये बनने के बाद सर का सेशन ज्वाइन करने के बाद आधी टेंशन तो खत्म हो गई कि हाँ GIR वाला CMO ज्वाइन करने के. I have attended sir's GIR batch number 59 and it was a great session, honestly. बहुत सारी नई चीजें सीखने को मिली जो पहले नहीं पता था, कैंपस प्लेसमेंट से रिलेटेड, ऑफ कैंपस रिलेटेड, जैसे अपने हमको अपने आप को प्रेजेंट करना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली. सो ओवरऑल